Hello everyone, so our today's point is differential equation of linear simple harmonic motion. Differential equation of what? Simple harmonic motion. Aaj hum differential equation of simple harmonic motion dekhne wale. So linear simple harmonic motion kya hai, ye humne previous lecture mein dekha hai. So what is linear simple harmonic motion? So linear simple harmonic motion in which the force is always directed towards the mean position. The force is always directed towards the mean position and the magnitude of the force, and the magnitude of the force is directly proportional to what? Displacement from the mean position. Displacement from the mean position. Linear simple harmonic motion mein dekha hai, right? So in linear simple harmonic motion, in linear simple harmonic motion, the force is always directed towards mean position, directed towards mean position, mean position, एंड इट्स मैग्नीट्यूड, और उसका मैग्नीट्यूड क्या रहता है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिस्प्लेसमेंट. एंड इट्स मैग्नीट्यूड इज प्रोपोर्शनल टू प्रोपोर्शनल टू डिस्प्लेसमेंट proportional to displacement from mean position. Displacement कहाँ से होता है? From the mean position. displacement from the mean position. Right? ये हमने देखा था linear simple harmonic motion में. So उसके लिए equation क्या है? F is equals to what? F is equals to minus kx. Linear simple harmonic motion. So this is what? Equation number one. So in this equation, so where k is the force constant. Where k is the force constant. And x is the displacement from the mean position. So अगर body कोई oscillate कर रही है, ऑसिलेशंस कर रही है, या फिर टू एंड फ्रो मोशन. सो दिस इज व्हाट? मीन पोजीशन. ये रहेगी मीन पोजीशन, ये होती है एक्सट्रीम पोजीशन. दिस इज व्हाट? एक्सट्रीम पोजीशन. मीन पोजीशन और द एक्सट्रीम पोजीशन. इफ दिस इज पॉजिटिव एक्सट्रीम पोजीशन, तो ये क्या रहती है? नेगेटिव एक्सट्रीम पोजीशन, राइट? सो द डिस्प्लेसमेंट कहाँ से रहता है फिर? मीन पोजीशन से. So displacement is from the mean position. So we know that according to Newton's second law. So Newton's second law क्या बोलता है? According to the Newton's second law, force is equals to what? Mass into acceleration. So according to Newton's second law. So force is equals to what? Mass into acceleration. Force is equals to what? Mass into acceleration. So this is equation number second. So Newton's second law क्या बोलता है? Force is equals to what? Mass into acceleration. So this is the equation. Okay. So compare करो equation 1 and 2. Therefore, mass into acceleration is equals to what? Minus kx. Okay. So by comparing equation 1 and 2, so mass into acceleration is equals to what? Minus kx. So force same है. तो ये दो क्वांटिटी क्या आने वाली? सेम आने वाली. सो मास इनटू एक्सेलरेशन इज इक्वल टू व्हाट? माइनस के एक्स. ओके.
but we know that velocity is what? Velocity is rate of change of displacement with respect to time. Velocity is what? Rate of change of displacement with respect to time. We know that velocity is what? Velocity of particle is rate of change of displacement with respect to time, right? So this is the velocity, and acceleration is what? And its acceleration is rate of change of velocity with respect to time. So this is what? Acceleration. So d by dt as it is. So velocity को क्या लिख सकते हैं हम? dx upon dt. So in bracket dx upon dt. So this here is what? Velocity. So d by dt. So d by dt side में लिया तो v की क्या value है? dx upon dt. So ये क्या आएगा? d square x upon dt square. So derivative of this is what? Double derivative. So d square x upon dt square. So this is the double derivative of displacement with respect to time square. Okay. So this is what? Acceleration. So putting this in equation number 3. So putting this value or substituting these values in equation 3. Substitute kar dijiye in equation number 3, then we get. So kya milega? Ye value equation number 3 mein put kijiye. So mass as it is. So acceleration is what? Acceleration d square x upon dt square. Acceleration ki value kya hai? D square x upon dt square is equals to minus k as it is and displacement as it is. Okay. So let us take this right side to the left. A right side ki term left mein lijiye to kya aayega equation? So m into d square x upon dt square plus kx is equals to what? 0. So ye right ki term left mein li. So here is what? Negative, here positive. So m into d square x upon dt square plus kx. So divide this equation by m se divide karo equation ko. So m se divide kar diya, yahan pe m cancel ho jayega, yahan pe divide mein m aa jayega. So d square x upon dt square plus k upon m into x is equals to what? 0. Pure equation ko kya kiya? M se divide kiya. So d square x upon dt square plus k by m into x square. So putting omega square is equals to what? Or k by m is equals to omega square. K by m. So k by m ki value kya put karne wale hum? Omega square. So k by m is equals to what? Omega square, where omega is the angular frequency. Omega kya hai? Angular frequency. Where omega is angular frequency. So put kar diye, put karo k by m ke value. Therefore d square x upon dt square plus omega square x is equals to 0. So k by m ke value omega square put kar dijiye. So kya aayega? D square x upon dt square plus omega square x is equals to 0. So this is the differential equation of simple harmonic motion. This is the differential equation of simple harmonic motion. Okay. So this is the differential equation of simple harmonic motion. Samajh mein? So ye equation kiska equation hai? This is equation number 4. So this is the equation for, this is the differential equation of simple harmonic motion. So d square x upon dt square plus omega square x is equals to 0.
सो दिस इज द डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन. समझ में आया? सो कुछ नहीं, सिंपल इक्वेशन, राइट. सो रिलेटेड टू दिस हम एक प्रॉब्लम लेने वाले. सो दैट प्रॉब्लम इज, सो दैट एग्जाम्पल इज, सो वो एग्जाम्पल देखिए. अ बॉडी ऑफ मास 0.2 kg, अ बॉडी ऑफ मास 0.2 kg. सो सॉल्यूशन में गिवन डेटा लिखते हैं. सॉल्यूशन, सॉल्यूशन में गिवन डेटा. सो अ बॉडी ऑफ मास 0.2 kg, बॉडी का मास कितना है 0.2 kg. अ बॉडी ऑफ मास 0.2 kg परफॉर्म्स लीनियर सिंपल हार्मोनिक मोशन, परफॉर्म्स लीनियर सिंपल हार्मोनिक मोशन. इट एक्सपीरियंसेस अ रिस्टोरिंग फोर्स ऑफ 0.2 N. अ रिस्टोरिंग फोर्स ऑफ व्हाट? 0.2 N, राइट. सो फोर्स इज व्हाट? 0.2 N. व्हेन इट्स डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन इज 4 cm. व्हेन इट्स डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजीशन इज 4 cm. सो डिस्प्लेसमेंट कितना दिया है? 4 cm. सो 4 cm है. सो इसे हमें MKS सिस्टम में करना है. ओके, एक ही यूनिट में आने चाहिए सब. एक तो MKS सिस्टम में आने चाहिए या फिर CGS में आने चाहिए. सो ये किस में? CGS में, ये MKS में. सो 4 cm, सो मीटर में कन्वर्ट करो. 4 × 10⁻²⁻ m. ओके, 1 cm. सो 1 m इज इक्वल टू व्हाट? 100 cm. सो सेंटीमीटर को हम मीटर में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो क्या आएगा? 10⁻²⁻ m. सो 4 × 10⁻²⁻ m मीन्स 0.04 m. 0.04 m. सो दिस इज व्हाट? डिस्प्लेसमेंट. देन डिटरमाइंड फोर्स कांस्टेंट, पीरियड ऑफ SHM, टाइम पीरियड ऑफ SHM एंड एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी, सो क्या क्या डिटरमाइन करना है हमें? सो K के वैल्यू निकालने, उसके बाद पीरियड, टाइम पीरियड ऑफ SHM एंड द एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी. सो फर्स्ट, उसमें फर्स्ट फोर्स कांस्टेंट. सो वी हैव इक्वेशन, दैट इज व्हाट? F = -kx. सो F = -kx. बट यहाँ पे हम मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं, सो नेगेटिव साइन निगलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि मैग्नीट्यूड नेगेटिव नहीं रहता है. सो F = kx. सो हमें क्या निकालना है? K वैल्यू. सो K = F/x. सो फोर्स क्या है? फोर्स 0.2 डिवाइडेड बाय डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट? 0.04. सो क्या आएगी इसकी वैल्यू? सो ये दो जीरो यहाँ पे दे दिए, तो क्या आएगा? सो 0.2 है. सो 4 × 10⁻²⁻ m. जैसा ये, सो 4, ये 10⁻²⁻ अगर ऊपर गया तो ये क्या हो जाएगा? 10⁻²⁻ m. सो ये क्या आएगा फिर? 20 डिवाइडेड बाय 4. सो वैल्यू आएगी 5 N/m. क्योंकि ये फोर्स कांस्टेंट क्या है? फोर्स अपॉन डिस्प्लेसमेंट. सो फोर्स का यूनिट है न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट का मीटर. सो इसकी वैल्यू क्या आएगी? 5 N/m. देयरफॉर K = 5 N/m. ओके, सो दिस इज व्हाट? फोर्स कांस्टेंट. समझ में? सो आफ्टर दैट क्या निकालना है हमें? टाइम पीरियड ऑफ SHM. सो टाइम पीरियड इज व्हाट? टी. सो T = what? सो वी हैव इक्वेशन, दैट इज व्हाट? ω = 2πn. सो वी नो दैट फ्रीक्वेंसी एंड द टाइम पीरियड आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ईच अदर. सो क्या आएगा ये? 2π/T. क्योंकि फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड एक दूसरे को कैसे रहते हैं? इनवर्सली प्रोपोर्शनल. सो ओमेगा, देयरफॉर T = T के वैल्यू क्या आएगी? ओमेगा यहाँ पे डाल दिया तो T = 2π/ω. T यहाँ पे ले लो, ओमेगा इन दिस डायरेक्शन. सो T = 2π/ω. सो T = 2π/ω, राइट? T = 2π/ω. सो हमारे पास 2 है, पाई की वैल्यू भी रहती है. ओमेगा की वैल्यू है क्या? देखिए यहाँ पे ओमेगा की वैल्यू है क्या? नहीं. सो
जो हमने डिफरेंशियल इक्वेशन देखा, सो उसमें देख सकते हैं ओमेगा ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या डाली है हमने, के बाई एम, राइट। ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू व्हाट, के बाई एम पुट किया है इक्वेशन में, डिफरेंशियल इक्वेशन में। देखिए डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ सिंपल हार्मोनिक मोशन में ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू क्या है, के बाई एम। सो ओमेगा की वैल्यू क्या क्या आएगी फिर, ओमेगा इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ के बाई एम। सो ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर सकते हैं हम, क्योंकि हमें ओमेगा की वैल्यू मालूम है। सो टी इज इक्वल टू 2 पाई, ओमेगा की वैल्यू है अंडर रूट ऑफ के बाई एम, अंडर रूट ऑफ के बाई एम। सो अगर ये अंडर रूट ऊपर लिया तो सो क्या आएगा, ये 2 पाई अंडर रूट ऑफ यम अपॉन के अल्टरनेट हो जाएगा, यहाँ पे के बाई एम है तो अल्टरनेट हो जाएगा यम बाय के। सो इज इक्वल टू 2 पाई, हमें मास की वैल्यू मालूम है, मास की वैल्यू इज व्हाट 0.2, मास इज व्हाट 0.2 डिवाइडेड बाय के वैल्यू कितनी है 5, के वैल्यू कितनी है 5। सो 2 पाई एज इट इज, सो इसे डिवाइड करो, 0.2 डिवाइड बाय 5 इज व्हाट 0. सो 5 से 0.2 को डिवाइड करो, सो क्या आएगा 0.04। सो इज इक्वल्स टू 2 पाई। सो 0.04 का अंडर रूट लेंगे तो सो इस 0.04 को क्या कीजिए 2 पाई, सो इन ब्रैकेट, सो इसको 4 कर दिया, सो 4 इंटू क्या आएगा 10 to the power -2। सो 0.04 है, सो मैंने इसके दो पॉइंट यहाँ पे बढ़ा दिए, सो 10 to the power -2, ये क्या आएगा फिर 4 into 10 to the power -2। सो 4 का स्क्वायर रूट क्या आता है, 4 का स्क्वायर रूट इज व्हाट 2, 4 का स्क्वायर रूट 2, 10 to the power -2 का स्क्वायर रूट क्या आएगा 10 to the power -1। ओके सो 10 to the power अगर -2 है तो इसका स्क्वायर रूट क्या आता है 10 to the power -1। सो इसका एक 10 जाता है, सिमिलरली अगर 10 to the power 4 होगा तो क्या आएगा 10 to the power, स्क्वायर रूट लिया तो 10 to the power 2, राइट। सो दिस इज व्हाट 2 pi into 2 into 10 to the power -1, सो 2 pi into 2 इज व्हाट 4 pi into 10 to the power -1, सो क्या आएगा ये 0.4 pi, 0.4 pi। सो टाइम पीरियड इज व्हाट 0.4 pi, बट टाइम पीरियड इज इन सेकंड, सो टाइम पीरियड इज व्हाट 0.4 pi सेकंड, 0.4 pi सेकंड, राइट। सो ये क्या है हमारा फोर्स कांस्टेंट की वैल्यू। सो क्या रहेगा फिर अपना हमारा एक्सेलरेशन, सो थर्ड वन इज व्हाट एक्सेलरेशन, सो एक्सेलरेशन इज व्हाट ए। सो डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है हमारा, डी स्क्वेयर एक्स अपॉन डी टी स्क्वेयर प्लस ओमेगा स्क्वेयर एक्स इज इक्वल टू व्हाट 0, ये हमारा क्या है डिफरेंशियल इक्वेशन। ओके सो इससे एक्सेलरेशन की वैल्यू, सो एक्सेलरेशन क्या आएगा, सो दिस इक्वेशन मैं यहाँ पे लिखता हूँ, सो डी स्क्वेयर एक्स अपॉन डी टी स्क्वेयर प्लस ओमेगा स्क्वेयर एक्स इज इक्वल टू व्हाट 0। सो डी स्क्वेयर एक्स अपॉन डी टी स्क्वेयर इज इक्वल टू व्हाट माइनस ओमेगा स्क्वेयर एक्स लिख सकता हूँ, राइट। सो ये ओमेगा स्क्वेयर को राइट में डाल दिया, सो दिस इज व्हाट, ये क्या है एक्सेलरेशन, डबल डेरिवेटिव ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट एक्सेलरेशन, सो इज इक्वल टू माइनस ओमेगा स्क्वेयर एक्स। सो यहाँ पे लिख सकता हूँ माइनस ओमेगा स्क्वेयर एक्स। सो ओमेगा के वैल्यू है हमारे पास, दैट इज व्हाट ओमेगा स्क्वेयर इज इक्वल टू के बाई एम, ओमेगा स्क्वेयर इज इक्वल टू व्हाट के बाई एम। सो यहाँ पे हमने इस इक्वेशन में पुट किया है ओमेगा की वैल्यू क्या है, ओमेगा स्क्वेयर इज इक्वल टू व्हाट के बाई एम, सो हियर इज व्हाट ओमेगा स्क्वेयर इज इक्वल टू के बाई एम, एक्स एज इट इज। सो के वैल्यू क्या है फाइव। सो एज वी आर डीलिंग विथ व्हाट मैग्नीट्यूड, सो ये निगेटिव साइन लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैग्नीट्यूड नेवर बी निगेटिव। सो फाइव के वैल्यू है 5, मास की वैल्यू कितनी है, मास इज व्हाट 0.2 एंड द डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट, डिस्प्लेसमेंट इज 0.04 एंड द डिस्प्लेसमेंट इज व्हाट 0.04, 5 डिवाइड बाय 0.2 इंटू 0.02 सॉरी 0.04। सो डिवाइड करो, सो क्या आएगा, सो अगर इसे 2 कर दो, ओके इसे 2 कर दिया तो क्या हो जाएगा, ये 2 into 10 to the power -1 0.5
टू इंटू वॉट, टेन टू द पावर माइनस वन, एक जीरो यहाँ पे डाल दिया तो ये टेन टू द पावर माइनस वन हो जाएगा इंटू, सो इस 0.04 को क्या लिख सकता हूँ, फोर इंटू टेन टू द पावर माइनस टू, राइट। सो टू से डिवाइड करो, सो क्या आएगा, सो टू इंटू दिस इज वॉट टू, सो फाइव इंटू टू इज वॉट टेन एज इट इज, सो हेयर इज वॉट टेन टू द पावर माइनस टू एज इट इज, और ये टेन टू द पावर माइनस वन है, इसे हम अगर ऊपर लेंगे तो टेन, समझ में आया। सो क्या किया देखो, सो के की वैल्यू कितनी है, फाइव, मास की वैल्यू 0.2, मास की वैल्यू कितनी है 0.2 kg, आफ्टर दैट 0.04 इज वॉट डिस्प्लेसमेंट, राइट। सो 0.4, सो ये 0.04 है, मतलब क्या है, 4 इंटू टेन टू द पावर माइनस टू, सो 5 एज इट इज, सो इस 0.2 को मैं अगर 2 लिखूँ तो क्या लिख सकता हूँ, 2 इंटू टेन टू द पावर माइनस वन, राइट। सो इसको क्या लिख सकता हूँ, 4 कितने जीरो बढ़ा दिए, 2, सो 10 टू द पावर माइनस टू, सो ये आएगा 2 इंटू, 2 से डिवाइड करो 4 को, सो 5 इंटू 2, 5, ये 5 एज इट इज, ये आएगा 2, सो ये 2 इज वॉट 1, सो 5 इंटू 2 देर इज वॉट 10 टू द पावर माइनस टू एज इट इज, ये 10 टू द पावर माइनस वन डिनोमिनेटर में ऊपर आ जाएगा तो क्या आएगा, 10 टू द पावर 1, सो दिस 5 इंटू 2 इज वॉट 10 इंटू 10 टू द पावर माइनस टू एंड इंटू 10, सो ये होगा 10 टू द पावर 2, ये 10 टू द पावर माइनस टू, सो क्या आएगा ये 1, क्या आएगा 1, सो एक्सेलरेशन इज वॉट, सो ये 10 टू द पावर माइनस टू हो जाएगा, ये 10 टू द पावर 2 हो जाएगा, दिस 10 एंड दिस 10 इज वॉट 10 टू द पावर 2, सो बेस सेम है, बेस क्या है, सेम है, सो क्या हो जाएगा 10 टू द पावर माइनस टू प्लस टू, सो ये क्या हो जाएगा 0, सो एनी पावर टू द 0 इज वॉट 1, एनी पावर टू द 0 इज वॉट 1, सो एक्सेलरेशन ए इज इक्वल टू वॉट 1 इंटू 1, एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी इज वॉट 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, अगर हम मैग्नीट्यूड में बात कर रहे हैं, अगर डायरेक्शन पूछे तो यहाँ पे क्या आएगा, निगेटिव साइन, समझ में। सो दिस इज वॉट, फोर्स कॉन्स्टेंट, टाइम पीरियड एंड दिस इज एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी, ओके, कुछ नहीं, सिंपल है ये कैलकुलेशन, अगर जिस सिंपली सिंपल फॉर्म में भी कर सकते, 0.2 से इसे डिवाइड करो, बट अगर आपको समझ में आता है आप अपने हिसाब से कर सकते, सो 0.2 से अगर इसे सीधा डिवाइड करेंगे तो भी कर सकते हैं, 10 टू द पावर करने की ज़रूरत नहीं है, ओके, सो समझ में है, ओके, सो थैंक यू वेरी मच।